I got beat up in that alley. You just don't know when to give up. I could do this all day. Do you have something against running away? You start running, they'll never let you stop. You're really gonna do this now? There are men laying down their lives. I got no right to do any less than them. I can offer you a chance. Our goal is to create a new breed of super soldiers. When you brought a 90-pound asthmatic onto my army base, I let it slide. I am looking for qualities beyond the physical. You win wars with guts. Grenade! Everybody down! Is this a test? He's still skinny. Whatever happens, stay who you are. Not just a soldier, but a good man. Is it too late to go to the bathroom? You actually did it. Who the hell are you? The first of many. Hydra is the Nazi deep science division, led by Johann Schmidt. He thinks he's a god, and he's willing to blow up half the world to prove it. You're not even close to this technology. I asked for an army, and all I got was you. Congratulations. You just got promoted. Mr. Stark? I had some ideas about the uniform. You're gonna get so many girls. Captain, we are much alike. I don't know if I can do this. You won't be alone. What made you so special? Nothing. I'm just a kid from Brooklyn. You're late. Oh, nobody's perfect. No one's allowed to talk, is that it? You can't talk? No, you intimidate them. Good God, you're a woman. Is it better to be feared or respected? And I say, is it too much to ask for both? I humbly present the Jericho. To peace. Tony Stark, now you work for me. What are you building, Stark? Your eyes are red. A few tears for your long-lost boss? Tears of joy. I hate job hunting. Yeah, vacation's over. Welcome home, sir. Put up the scanner, will you? What happened over there? I had my eyes open. I want to protect the people I put in harm's way. A man with a dozen of these can rule all of Asia. Yeah, I can fly. Let's see if this dog can hunt. So the upgrade is complete. Tell you what, throw a little hot rod red in there. Damn. Good luck keeping up. What's going on here? Let's face it, this is not the worst thing you've caught me doing. There's been speculation that I'm parading around as a superhero. I'm just not the hero type, clearly. I've got a problem. There are aspects of my personality that I can't control. See a shrink. It's a little bit more complicated than that. Bruce, trust me when I tell you, I've heard them all.
Not this one. We've never seen anything even close to your level of exposure. That you survived an event like that, it's beyond my comprehension. I don't want to control it. I want to get rid of it. As far as I'm concerned, that man's whole body is property of the U.S. Army. They want it as a weapon. If we let it go, we will never get it back. There's only one thing that can fight that. It's in me. Maybe if I can control it, I can use it. I'm sorry, he's very eccentric. I want one. No. If you can make God bleed, people will cease to believe in him. And there will be blood in the water. And the sharks will come. To do is sit here and watch as the world will consume you. Our priority is to get the Iron Man weapon turned over to the United States of America. I am Iron Man. The suit and I are one. Contrary to popular belief, I know exactly what I'm doing. What? What I saw you do to Tony Stark on that track? Wow. You need my resources. I want to make Iron Man look like an antique. This whole lone gunslinger act's unnecessary. You don't have to do this alone. Stark displays textbook narcissism. Agreed? Yeah. It's not easy to do what you did. You made my men look like a bunch of minimum wage mall cops. That's hurtful. Would you like to tell me where you received your training? Afghanistan? Chechnya? Who are you? Sacrificed much to achieve peace, war,
Through your arrogance and stupidity, you have opened these peaceful realms and innocent lives to the horror and devastation of war. You are a vain, greedy, cruel boy. You are an old man and a fool! You're unworthy! Father. I now take from you! तुम जो कर सकती थी वो कर चुकी हो। नहीं, मैं कैसे योद्धा की मौत मरूंगी जिसके लोग कहानियां सुनाया करेंगे। जिंदा रहकर खुद वो कहानियां लोगों तक पहुंचाओ। अब जाओ। दोस्तों, तुम्हें एस्गार्ड लौट जाना चाहिए। तुम्हें लोकी को रोकना होगा। और आपका क्या? फिक्र मत करो दोस्तों, एक तरकीब है। साथ हमने जो भी गलत किया है, तुम्हें इस हाल में लाने के लिए हमने जो भी किया है उसके लिए हम माफी चाहते हैं। पर ये लोग बेकसूर हैं। इन मासूमों की जान लेकर तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। तुम हमें मार दो तो कोई जंग नहीं रहेगी। सुरक्षित हो? हम सुरक्षित हैं। खत्म हो गया। जो कोई भी इस हथौड़े को पकड़ेगा और वो इस योग्य है तो उसमें थॉर की शक्ति आ जाएगी। Come on!
war. You give everything you have. That makes you an Avenger. How about that? Stress-free environment. No surprises. Ow! Is everything a joke to you? Funny thing, John. Hulk. Smash. और फिर क्रिसमस की सुबह के साथ मेरा सफर अपने मकाम पर पहुंच गया था। शुरुआत आप किसी पाक और रोमांचक चीज से करते हैं, फिर गलतियां होती हैं, समझौते होते हैं, हम अपने शैतान खुद बनाते हैं। आपको देखकर खुशी हुई। हेलो। जैसे कि मैंने वादा किया था, पेपर का मसला हल हो गया है। थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट्स करने पड़े, पर फिर मैंने सोचा यहीं हाथ क्यों रोक लिया जाए। हालांकि ऐसे लोग भी हैं जो कहते हैं तरक्की खतरनाक होती है, पर यकीनन उनमें से किसी बेवकूफ को सीने में छर्रे लिए जीना नहीं पड़ा होगा, और अब मुझे भी नहीं पड़ेगा। एक बात बताऊं, आज तक ऐसी प्यारी नींद कभी नहीं आई। अगर लंबी बात को शॉर्टकट में समझाना हो तो बस यही कहूंगा कि मेरा कवच कोई बहलावा या शौक नहीं था, जिंदगी का एक पड़ाव था। और अब मैं आगे चल पड़ा हूं। आप मेरा घर ले सकते हैं, मेरे सारे पैंतरे खिलौने भी, लेकिन एक चीज नहीं बदल सकते, और वो ये कि मैं आयरन मैन हूं। कुछ लोगों का मानना है कि ब्रह्मांड से पहले कुछ नहीं था, और वो गलत है। ब्रह्मांड से पहले अंधेरा था, और वो आज भी कायम है। हमने वादा किया था कि हम वापस आएंगे। अब क्या होगा? कसके पकड़ो। रुको, क्या? हम अलग अलग दुनिया से हैं। अलग रखने की जरूर कोई वजह नहीं होगी।
कुछ नहीं किया, वो हमें बर्बाद कर देंगे। पूछो खुद से, अपने आदर्शों के लिए तुम क्या कुर्बानी दोगे? जरूर कोई मजबूरी होगी जो तुम हमसे मदद मांगने आए। याद रखना, अगर तुमने हमसे धोखा किया तो तुम्हें मार देंगे। तो कब शुरू करना है? खुफिया विभाग के लोग नहीं मानते कि ऐसा कोई शख्स है। जो मानते हैं वो उसे विंटर सोल्जर बुलाते हैं। वो एक छलावा है, तुम उसे कभी ढूंढ नहीं पाओगे। मैं शील से जुड़ा लोगों की सुरक्षा के लिए। कैप्टन, एक बेहतर दुनिया बनाने के लिए पुरानी दुनिया तोड़कर गिरानी पड़ती है और इससे दुश्मन बन जाते हैं। वो तेज है, ताकतवर है, एक बार लोहे की थी, तुम तैयार हो? बस एक कदम उठाने की बात है। लोग मारे जाएंगे, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। कैप्टन अमेरिका को मेरी जरूरत है। कब शुरू करना है? शुरू तो हो चुका है। आजादी चाहे जितनी महंगी हो, मैं उसकी कीमत चुकाऊंगा। तुमने कहा था किसी पर भरोसा ना करो, ये इसी तरह खत्म होगा, तबाही में। लगता है अब तुम कैप्टन बन गए हो। कैप्टन कोई शक? अमेरिका चले, कौन अच्छा है कौन बुरा? जो तुम पर गोली चला रहा है समझ लो बुरा है। फेंक दो अभी। ठीक है, लो फेंक दिया, नो प्रॉब्लम। आराम से यार, क्या कर रहे हो? कौन हो तुम? स्टार लॉर्ड। कौन? स्टार लॉर्ड हूं भाई, मशहूर तड़ीपार। किसे समझाना? हमने इन पांचों को जेंडार पे गिरफ्तार किया। ये रहा इनका रिकॉर्ड, ड्रैक्स उर्फ द डिस्ट्रॉयर। जब से उसकी बीवी और परिवार को किसी ने मार दिया, उसने पूरे ब्रह्मांड में तबाही मचा रखी है। गमोरा फौजी कातिल, कत्ल के डजन दो डजन मामलों में उसकी तलाश है। रॉकेट, कोई गाड़ी नहीं जो इसने नहीं चुराई और कोई जेल नहीं जिससे ये फरार नहीं हुआ। अब ये क्या चीज है? ग्रूट, आजकल ये रॉकेट का बॉडीगार्ड बनकर उसके साथ चिपका हुआ है। पीटर जेसन क्विल, कुछ लोग उसे स्टार लॉर्ड भी कहते हैं। कुछ लोग मतलब कौन? मतलब वो खुद ही। उसकी तलाश है छोटे मोटे दंगे, नशा, दारू और 420 के जुर्म में। ओह आई एम सॉरी, मुझे पता नहीं था ये उंगली नहीं कर सकते। ओए ओए ओए, वो मेरा है। इसकी तो है, मेरा हेडफोन अभी के अभी निकालो। ये खुद को कहते हैं गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी। सब के सब नौटंकी हैं साले। हम
don't be ready, it'll be here any minute. Is that a rifle? You don't know what a rifle looks like? It's just swords were your thing and guns were mine. But I guess we're both doing guns now. I just didn't know that. Well, that's intense. I see it within you. Fear. Jealousy. Betrayal. It is our duty to cleanse the universe of this weakness. You know, they told me you people were conceited douchebags, but that isn't true at all. Dude. I'm using my wrong eye. Groot, put your seatbelt on! So we're saving the galaxy again? Yep. Awesome! We're really gonna be able to jack up our prices for two-time Galaxy Savers. Yes! Sometimes, the thing you're searching for your whole life, it's right there by your side all along. You're right. All you do is yell at each other. You are not friends. No, we're family. Except maybe her. After all these years, I've found you. And who the hell are you? I'm your dad, Peter. Drax, तुमने रॉकेट का हवाई जैकेट क्यों नहीं पहना है? दुखता है. दुखता है? हाँ, मेरी छाती छिल जाती है. चुन्नू मुन्नू दुखते हैं माचो बहन के. और इसका तुम्हारा नया सरदार है. टेज़र फेस. माफ करना, लेकिन तेरा नाम क्या है? टेज़र फेस. सही सुना. तुम्हारे पिछवाड़े से लेजर निकलते हैं क्या? तुझे घर पे क्या बुलाते हैं? गोटियां पठान. ऐसा जहाज खरीदूंगी मैं जिसमें लोगों को खत्म करने का सारा बंदोबस्त हो, और फिर मैं अपने बाप को ढूंढ निकालूंगी और धीरे धीरे से उसके टुकड़े टुकड़े करूंगी, और उसे भी उतना ही दर्द दूंगी जितना दर्द उसने मुझे बचपन में दिया था, और उस दर्द का एहसास दिलाऊंगी जिससे मैं हर रोज गुजरती हूँ. अच्छा है, मुझे तो लग रहा था तुम कोई डायमंड का हार लोगी, कोई महंगा हार जिसे लड़कियां देखकर कहेंगी काश मेरा होता. ए अंकल को बाहर निकालने में मदद करोगे? हाँ, तुम्हें जाकर एक चीज लानी होगी. वहां सरदार के कमरे में लोहे का एक हेलमेट रखा हुआ है जो मेरे सर का ताज है. वहीं खटिया के बगल में एक दराज है, उसके अंदर है रंग लाल. समझ में आया? ये मेरा कच्चा है. मुझे पता था कि उसे कुछ भी समझ में नहीं आएगा. उसे भोजपुरी में समझा. तहरा कहत बानी सर का कंटो. ये छोटा डायनासोर हेलमेट लाना है ग्रूट. वो क्यों नहीं कोशिश करता? लुल हो गई. ये वॉर्कर की आंख है, वो सोते वक्त उसे निकाल देता है. जाओ फिर से देखो. पर ये आंख यहीं छोड़ के जा. पर क्यों? क्योंकि कल सुबह उसके पास अपनी आंख ढूंढने के लिए आंखें नहीं होगी. ये एक टेबल है. टेबल और हेलमेट में फर्क है बेटा. प्लीज कह दे कि तेरे जहाज में एक फ्रिज है जिसमें ढेर सारे पैर के अंगूठे रखे हैं. इसका मतलब ये किसी के पैर का अंगूठा काट के लाया है.
जिस दराज को तुम्हें खोलना है उस पर ये निशान बना है, समझे? क्या नहीं? उसे लगता है तू उसे टोपी पहनाना चाह रहा है। मैंने ऐसा कब बोला उसे? उसे खुशी है टोपी नहीं पहना रहा है। उसे टोपी पसंद नहीं है, ना पहनना ना किसी को पहनाना। ये लोगों की अजीब और गरीब सर देखकर कंफ्यूज हो जाता है कि सर पर टोपी पहनी है या टोपी पे सर। इसलिए तुझे टोपियां पसंद नहीं ना बेटा। नाजुक बॉडी के लिए 50 के ऊपर जाना ही डेंजरस है। मुझे पता है नीलू, और हम अभी 700 के ऊपर जाने वाले हैं। पहले ये बटन दबाना है, फिर ये बटन, इससे ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद ये वाला दबाना, फिर तुझे 5 मिनट के अंदर वहां से निकलना होगा। अब सुन, चाहे कुछ भी हो जाए, ये बटन मत दबाना, वरना बॉम्ब उसी वक्त फट जाएगा और हम सब मारे जाएंगे। चल अब बता, मैंने तुझे क्या क्या समझाया? बिल्कुल ठीक। नहीं, ये वाला बटन दबा के सबकी जान लेगा क्या? फिर से कोशिश कर। अरे नहीं यार, अभी तो बोला ये वाला नहीं, दिमाग में दीमक है क्या? वहां नीचे जाकर तुझे कौन सा बटन दबाना है मुझे बता भी। नहीं, ओए तू उसे डरा रहा है। चुप कर और कहीं से टेप लेकर आ। देख किसी के पास कोई टेप है क्या? मुझे बॉम्ब वाले बटन पे टेप लगानी है। मेरे पास टेप नहीं है लेकिन देखता हूँ यार। अरे योंडू, देखना तेरे पास टेप है क्या? अरे गमोरा, टेप है तुम्हारे पास? टेप? अरे यार कोई बात नहीं, टेप तुम्हारे पास टेप है? हाँ सेलो टेप भी चलेगा। अरे अगर सेलो टेप भी नहीं है तो पूछ क्यों रहे हो कि चलेगा कि नहीं? किसी के पास टेप नहीं है। किसी के पास टेप नहीं है? नहीं। लगता है तुम मुंबई लोकल ट्रेन में खड़े हो। उसमें सब खड़े होकर जाते? हाँ सब खड़े खड़े ही जाते हैं और क्या। मैं मुंबई लोकल में खड़ा हूँ। ये क्या बोला? इसने बोला गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी की कान फाड़ टीम में तेरा स्वागत है। बस उसने कान की जगह कुछ और कहा। जरा देखो ये खूबसूरत नजारा, गिरते तड़पते गिड़गिड़ाते लोग, तुम दुनिया को बचाना चाहते हो पर उसे बदलना नहीं चाहते। तुम सब कठपुतलियां हो एक डोरी में उलझे हुए। जिस पे हम साथ चले थे खत्म। हर आगाज का अंजाम तय है।
मैं आजाद हूं। नहीं है अब कोई डोरी। सोचो, एक सिपाही कीड़े की साइज का, इससे खुफिया हथियार क्या होगा? अगर सबको ही भगवान बना दोगे तो हाहाकार मच जाएगा। उसे रोकेंगे कैसे? एक बंदा है स्कॉट, मैं तुम्हें काफी समय से देख रहा हूं। तुम अलग हो सबसे। मैं मानता हूं कि हर किसी को सुधरने का मौका मिलना चाहिए, क्या कहते हो? बिल्कुल, ये घरों में घुस के छोटी मोटी चीजें चुराने के मेरे दिन अब चले गए। बताइए क्या करना है? मैं चाहता हूं कि तुम कहीं जाकर कुछ सामान चोरी कर लाओ। हाँ, क्यों नहीं? क्या तुम तैयार हो हीरो बनने के लिए? सूट में बहुत ताकत है, तुम्हें इसे कंट्रोल करना सीखना होगा। आज से ये तुम्हारे सबसे बड़े साथी हैं। वैसे काफी क्यूट हो। तुम जितने छोटे रहोगे उतनी तुम्हारी सुपर शक्ति बढ़ जाएगी। तुम कोली की तरह हो। मुक्का कब कैसे मारें ये सीखो। तुम सिखाओगी मुक्का मारना? चलो सिखाओ ना कैसे। ऐसे मारते हैं मुक्का। तुमने मुझसे सूट छुपाने की कोशिश की, अब तुम्हारे लेने के देने पड़ जाएंगे। वो हर उस चीज को बर्बाद कर देगा जो तुम्हें अजीज है। स्कॉट, निकलो वहां से। तुमने सोचा तुम भविष्य को रोक सकते हो? तुम एक मामूली चोर हो। नहीं, मैं एंटमैन हूं। जानता हूं ये मेरा आइडिया नहीं था। एंटमैन दूध उबल गया है। निकल गया। शाबाश मेरे शेर। ये लो। तुम्हारी ट्रेनिंग का अंतिम चरण एक खुफिया घुसपैठ होगी। मेरी कुल्फी जम गई। आप सूट में गरम अस्तर नहीं लगा सकते थे? संकेत यंत्र को बड़ी चालाकी से चुराना होगा, जिसे मैंने शील्ड के दिनों में इजाद किया था। हमें ये ट्रांसमिशन ब्लॉकर्स को रोकने के लिए चाहिए जो डैरन ने फ्यूचर्स की तिजोरी पर लगा। और स्टार्क के न्यूयॉर्क के किसी गोदाम में धूल खा रही है। उसे चुरा तो बच्चों का खेल है। तुम मैदान जंग में पहुंच चुके हो। जाओ। जाओ। ठीक है एंटनी, इस बार मुझे गिराना मत प्लीज। शायद एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई है। आपने कहा था कि ये बच्चों का खेल होगा। यहाँ तो बच्चों के बाप बैठे हैं। तो अपनी चींटियों से प्यार नहीं है। स्कॉट, निकलो वहाँ से। वापस आओ। वापस आ जाओ। अब आया हूँ तो कुछ तो लूट के जाऊंगा। नहीं, मुझे छत पर लेकर चलो। वो सूट खो बैठेगा। वो अपनी जान खो बैठेगा। ठीक है, मैं बिल्डिंग की छत पर पहुंच गया। वहां कोई है स्कॉट? वहां क्या हो रहा है सैम? ये तो फैल्कन है। कहीं कुछ हलचल हो रही है पर मुझे कोई दिख नहीं रहा। एक सेकंड। वापस आओ स्कॉट, निकलो वहां। वो मुझे देख नहीं सकता। मैं तुम्हें देख सकता हूँ। वो मुझे देख सकता है। हाय, मैं हूँ स्कॉट। क्या उसने कहा हाय? मैं हूँ स्कॉट। मैं आपका बहुत बड़ा फैन। फैल्कन खुश हुआ, पर तुम हो कौन? मैं एंटमैन हूँ। एंटमैन? क्यों, मेरे बारे में कभी सुना नहीं क्या? सरदार, यहाँ कैसे आना हुआ? वो एक खास टेक्नोलॉजी उठाने आया था मैं। कुछ दिन के लिए वापस लौटा दूंगा। वो दरअसल दुनिया बचानी है ना, तुम तो जानते हो। हाँ, हमसे बेहतर और कौन जानता है। क्या है? उसे लेकर आ रहा हूँ। कितनी क्या जल्दी है? आखिर कर क्या रहे हो स्कॉट?
घुसपैठिया एक आदमी है जिसके पास छोटा बनने की कोई टेक्नोलॉजी है। बस बहुत हो गया। कुछ भी हो जाए पर कैप्टन को इस बात का कभी भी पता नहीं चलना चाहिए। हमारा काम ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचाना है, हालांकि हम सबको नहीं बचा सकते पर हम हार भी नहीं मान सकते। न्यूयॉर्क, वॉशिंगटन डीसी, सोकोविया। बस बहुत हो गया कैप्टन, लोगों में खौफ है इसीलिए बंदा हाजिर है, हमें ही उसे रोकना होगा। जो भी हो जैसे भी हो धमाका हम करेंगे। माफ करना टोनी, अगर हालात बुरे हो तो मैं उन्हें अनदेखा नहीं कर सकता। काश मैं ऐसा कर सकता। और काश मुक्के से मैं तुम्हारा खूबसूरत चेहरा बिगाड़ सकता। हम परफेक्ट नहीं है लेकिन हम ही अपनी रक्षा कर सकते हैं। मैं तुम्हारे बारे में गलत था, दुनिया तुम्हारे बारे में गलत थी। मुकाबले के लिए तैयार रहना। उनकी रखवाली का जिम्मा सिर्फ मेरा नहीं, इसका हल जंग नहीं है टोनी। जंग तो तुमने छेड़ दी है। रुक जाओ, आखिरी बार कह रहा हूं, लड़ाई तो अब शुरू हुई है। बहुत हुआ, तुमने मेरे सब्र का इम्तिहान। हथियार मिल गया मुझे, थैंक्स सैम। मुझे थैंक्स मत कहो। मैं टिन के डिब्बे को थैंक्स नहीं कहती। उसका नाम रेड विंग है। है तो टिन का डिब्बा ही। पर है तो क्यूट। सुसु ब्रेक के लिए रोका है क्या? चलो चलो। कैप्टन अमेरिका, मिस्टर लैंग। कितने गर्व की बात है, मैं आपका हाथ हिलाए जा रहा हूँ। वाह ऑसम यार, कैप्टन अमेरिका। मैं तुम्हें भी जानता हूँ, तुम भी ग्रेट हो। ओहो, ये क्या है भाई, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा। पीटर पार्कर ने कुनबा जोड़ा, कहाँ से लाए सब? भंगार में से लिया था। तो भंगार भी लेते हो? हाँ कभी कभी। ये तुम ही हो है ना? मैं नहीं तो। ये आप क्या बोल रहे? हिंदी बोल रहा हूँ। देखिए मैं कहना चाहता हूँ कि मैं जानता हूँ आप बहुत से सुपर लोगों को जानते हैं, तो मुझे बुलाने का शुक्रिया। तू भी इधर है? क्यों बेजीरा गोली? तुमसे मिलके अच्छा लगा। देखो पिछली बार जो हुआ कमाल का ऑडिशन था, लेकिन ये फिर कभी नहीं होगा। अगर साथ दिया तो जेल भी हो सकती है। हाँ ठीक है, वो तो घर है अपना। तो आप है मकड़ मानव, जुर्म से लड़ने वाला मकड़, स्पाइडर बॉय। क्या बताऊं? I'm Spider-Man. इस बाबा सूट में स्पाइडरमैन असम नहीं हुआ। छोटे उस्ताद, शाबाश छोटे,
थैंक्स, मैं और फाड़ू लैंडिंग कर सकता था, लेकिन ये सूट नया है ना, थोड़ा जम नहीं रहा, लेकिन कोई बात नहीं, मैं एडजस्ट कर लूंगा, ये परफेक्ट है। हाँ ठीक है रानी, कमेंट्री देने की जरूरत नहीं है, दिखा दो लाइन। हे गाइस, अरे यार वो क्या था? लीजिए डिलीवरी, पेमेंट कार्ड से देंगे या उधारी? कैप्टन जबरा फैन स्पाइडरमैन। बस बहुत हो गया, बाकी बातें बाद में। देखो दीदी, मैं लड़कियों पे हाथ नहीं उठाता। बड़ा ही किस्सा पिटा डायलॉग है। वाओ लोहे का हाथ, ये हाथ मुझे दे दे गुरु। यार डायलॉग तो पूरा बोलने दे, सीक्रेट का विलन। वांडा तुमने तो विजन का दिल ही तोड़ दिया। तुमने मुझे कमरे में बंद किया। पहली बात राई का पहाड़ मत बनाओ, दूसरी बात तुम्हारी हिफाजत कर रहा था मैं। हाय क्लिंट। हाय। साफ जाहिर है रिटायरमेंट तुम्हें सूट नहीं करती, गोल्फ खेलने का शौक पूरा हो गया? 18 राउंड खेले पर मेरा एक भी निशाना कभी चुका ही नहीं। तुम तैयार हो ना? हाँ मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ गुरु द्रोण, चलो आक्रमण। ये पंख में कौन सा मटेरियल यूज किया है? ठीक है, तुम्हारे अंदर से निकल रहा है? जो भी है एकदम फ्लेक्सिबल, एकदम मजबूत, बोले तो एकदम सॉलिड है यार। लगता है तुम पहली बार लड़ रहे हो, लड़ाई में इतनी बातचीत नहीं होती बच्चे। अगले में तो प्यार बांट रहा था। बिल्कुल कैच, इसको इसमें फेंकना अभी। अरे यार मुझे लगा था पानी का ट्रक है। सॉरी। देखो यारो मैं लगे रहता लेकिन मैं एक मिशन पर हूँ और मुझे मिस्टर स्टार्क को इम्प्रेस करना है, इसलिए फिर कभी। आई एम सॉरी। ये पहले नहीं कर सकते थे? चुपचाप पड़े रहो। ये ढाल तो न्यूटन की थ्योरी की बेइज्जती कर रहा है। देख छोटे, या जो भी हो रहा है तेरी समझ के बाहर है। मिस्टर स्टार्क ने कहा था आप ये कहोगे। और ये भी कहा था आपके पैरों पर अटैक करूं। राइडे, हमारे कुछ सिस्टम काम नहीं कर रहे। क्या कहा? ओ, अब आपको अपना सूट मैकेनिक के पास ले जाना पड़ेगा। ये कौन बोल रहा है? मैं तुम्हारी अंतरात्मा हूँ, बस मैं देख रहा हूँ तुम आजकल सुनते नहीं हो मेरी। फ्राइडे, अग्निशामक सिस्टम शुरू कर दिया है। मैं कुछ बड़ा कर सकता हूँ पर वो बहुत लंबा नहीं चलेगा। मेरे इशारे पर जोर से भागना, और अगर मेरे दो टुकड़े हो जाएं तो मेरे लिए वापस मत आना। अपने दो टुकड़े कर रहा है, तुम जानते हो ना तुम क्या कर रहे हो? अरे ये तो मैं कई बार कर चुका हूँ, मेरा मतलब एक बार किया था लैब में और मैं बेहोश हो गया था। मैं हीरो हूँ। ओके, अपनी टीम में किसी के पास और कोई स्पेशल कारीगरी करने का करिश्मा है तो अभी दिखा दो, खुला ऑफर। ओके, वो टिंगू बड़ा हो गया। गाइस, वो पुरानी वाली स्टार वॉर्स देखिए, एम्पायर स्ट्राइक्स बैक। टोनी, इस बच्चे की उम्र क्या है? पता नहीं, कुंडली देखकर भर्ती नहीं किया, नौसिखिया है। हम पहले मिले नहीं। मैं क्लिंट हूँ। तो क्या मिठाई बांटूं? क्या किसी के पास नींबू पानी है क्या? फौजी उस्ताद, जान लोगे क्या? देख नहीं रहे हो, वापस दोस्ती हो गई है, हथियार डाल दो। क्या आप ही है टोनी शार्क? हाँ यही है टोनी शार्क, बिल्कुल सही पहचाना, शुक्रिया नामकरण के लिए। मैं तो अब से तुम्हें यही बुलाऊंगा, वैसे भी इसे मछलियां खाने का बड़ा शौक है, आप खुद मार के खाएगा। Wait a minute. You guys aren't the real Avengers. I can tell Hulk gives it away. Oh, that was awesome. Did Liz get a new top? No, we've seen that before. Never with that skirt. Should probably stop staring before it gets creepy, though. Yeah. Too late. You guys are losers. So to become an Avenger, are there like trials or an interview? Just don't do anything I would do. And definitely don't do anything I wouldn't do. There's a little gray area in there, and that's where you operate. Oh. All right? That's not a hug. I'm just grabbing the door for you. All right, kid. Good luck out there. I'm feeling rough, I'm feeling wrong. Listen, I know school sucks. Peter, you still with us? Yeah. I know you want to save the world, but... You're not ready yet. You're the Spider-Man. No, I'm not.
I'm not. This is just a costume. This is... You're on the ceiling. Stay close to the ground. And stay out of trouble. Forget the flying monster guy. There are people who handle this sort of thing. I'm sick of him treating me like a kid all the time. But you are a kid. This is my chance to prove myself. Peter, what is going on with you? I'm really sorry. I'm so busy. I'm slammed. Don't mess with me, because I will kill you and everybody you love. You think you know how the world works? You think that this material universe is all there is? But what if I told you the reality you know is one of many? What the? This doesn't make any sense. Not everything has to, Doctor Strange. Through the mystic arts, we harness energy and shape reality. The Avengers protect the world from physical dangers. We safeguard it against more mystical threats. Come with me. You die protecting this world, Mr. Doctor. Mr. Doctor. It's strange. Maybe. Who am I to judge? Ladies and gentlemen, this is what you've come for. It's main event. Oh, I've missed this. I'm putting together a team. This team of yours, has it got a name? It's called the Revengers. Revengers? I mean, we don't have to have a name. We could have no name. Now I know what you're thinking. How did this happen? Well, it's a long story. Dead. Hi there. What have you brought today? Tell me. A contender. It's main event time. And now, I give you your incredible... Yes! We know each other. He's a friend from work. मैंने कई चमत्कार देखे हैं। इंसानों को हैरत अंगेज जानलेवा हथियार बनाते देखा है, एलियंस को धरती पर कदम रखते भी देखा है, पर मैंने ऐसा कभी कुछ नहीं देखा। और क्या छपा रखा है? घर आ गया। बेटा, अब तुम्हारा वक्त है। Show me my respect and bow down. फैसला तुम्हें करना होगा कि तुम किस तरह के राजा बनना चाहते हो। चूकना मत।
मैं कभी नहीं चूकता। The revolution will not be televised. Show me my respect and bow down. We own ya, we own ya. We only getting started now, 'cause we own ya. Yeah. Just gotta think they know me now, 'cause we own ya. You and I, my homie, now, 'cause we own ya. मुझे कब से इसी पल का इंतजार था। अब दुनिया पे मेरा राज होगा। जिसका सर उठेगा वो कटेगा। अब जो होगा वो तय करेगा कि दुनिया का क्या हश्र होगा। You will not be able to stay home, brother. You will not be able to plug in, turn on, and cop out. Wakanda Zindabad! The revolution will not be televised. Oh, bhai ka maza. The revolution will be live. Black Panther. The world's gonna find out exactly who we are. Train on the bottom track. The stabilizers won't activate your suit. You won't have protection. Neither will he. Yeah.
It's beautiful. जब से मैं उसे जानती हूं, उसका एक ही मकसद रहा है, ब्रह्मांड की तबाही। और अगर सारे अनंत मणि उसके हाथ लग जाए तो फिर वो ये आसानी से कर देगा, बस चुटकी बजाते ही। नाम क्या बताया उसका? थानोस। किस्मत हमारे साथ है, थानोस यहां आ रहा है इस मणि की तलाश में। उसकी यही कमजोरी हमारी ताकत बनेगी। तुम्हारा प्लान सुना मैंने, अच्छा लग रहा है, पर बकवास है, इसे प्लानिंग मुझ पे छोड़ दो, तभी ये प्लान सही होगा, समझे? वाह बेटा, तुम्हारी मौत आ चुकी है। और यही मौत एक नई दुनिया को जिंदगी देगी। चाहे कुछ भी कर लो, होने को कोई टाल नहीं सकता। और मैं तो होनी भी हूं और अनहोनी भी। मैं पीटर हूं, और आप? डॉक्टर स्ट्रेंज। ओ, डॉक्टर भी जादूगर भी? तो मैं स्पाइडर और मैन दोनों हूं। आ गए, तुम ही थानोस लगते हो। तो मेरा आदमी मर चुका है, लगता है आज कुर्बानियों का दिन है। टाइटन भी एक आम ग्रह था, आबादी बढ़ती गई, साधन कम होते गए, तब मैंने एक रास्ता निकाला। जनसंघार, बिना भेदभाव, अमीर गरीब सबके लिए बराबर, मुझे पागल करार दिया गया। मेरी आगाही सच निकली। तुम्हें भविष्यवाणी करना आता है? मुझे जिंदा रहना आता है। सबका वजूद खत्म होगा और सबको मिलेगी मुक्ति। मुश्किल फैसले करने के लिए मजबूत कलेजा चाहिए। हमारा कलेजा भी तुमसे कम नहीं। मट्ठी बंद करने से रुको, से ज्यादा ही पक्का, ज्यादा ही ना। और तुम भी आ गई। गमोरा कहाँ है? बेहोश हुआ क्या? उठने ना पाए? जल्दी, वो ज्यादा देर से बेहोश नहीं रख पाएगी। चलो जल्दी करो। अब कहाँ गई तेरी ताकत बैंगन? कहाँ है गमोरा? इसे अफसोस हो रहा है। इस दरिंदे को किस बात का अफसोस? गमोरा, ये उसे वोर्मिर ले गया था लौटा आत्मा मणि के साथ, पर वो नहीं लौटी।
तुम्हें इस वक्त ठंडे दिमाग से काम लेना होगा। नहीं, हमें भिड़ना नहीं है, हमारा काम बस हो ही गया है। बोल के तूने उसे नहीं मारा और कोई चारा नहीं था। नहीं, ये झूठ है, झूठ है, झूठ है, झूठ है। अभी तक तुमने अपना सबसे बड़ा हथियार नहीं चलाया, नकली है। स्टॉक, तुम जानते हो मुझे? जानता हूं। जब मेरा काम हो जाएगा तब आधे इंसान ही बचेंगे। उम्मीद है वो तुम्हें याद रखें। रुको, उसे छोड़ दो, मैं तुम्हें मणि दे दूंगा। होशियारी नहीं, मत दो। एक और तो कहां है? क्या हम ये लड़ाई हार गए? ऐसा क्यों किया तुमने? खेल खत्म होने वाला है। पापा, आप फिर से एंटमैन क्यों बने? अब क्या बताऊं, मजबूरी में बनना पड़ा। मुझे भी गुंडों के साथ डिशुम डिशुम करनी है, अगर मुझसे तो हर बार गड़बड़ हो जाती है। मुझे लगता है आपको जरूरत है। हाय। एक पार्टनर की। डॉक्टर पिम, सुनने में आया आपकी कैसे लगी? जैसे ही आपने क्वांटम रियल्म की खिड़की खोली, उसी वक्त पगलेट भूतनी दीवारों के आर पार होने वाली आपकी टेक्नोलॉजी लेके फुर। अब पता नहीं वो सबकी पुंगी बजाएगी या बैंड। अब ये कौन मानेगा कुंडली खराब होते ही आपको हमारी याद आई? कोई नहीं, हम ही ने लूटा था आपको, भूल गए क्या? वो हम ही थे। सिर्फ तुम दोनों ही दुनिया की आखिरी उम्मीद हो। Ant-Man and the Wasp, Jodi number 1. Wow. चुपचाप देखो और सीखो। आपकी बेटी तो राउडी राठौर निकली। Get loose now. तुम पैदल जाओ, मैं उड़ के आता हूँ। पंख मेरे पास है तो मैं पैदल क्यों जाऊँ? हम मरने वाले हैं, मैं मरना नहीं चाहता। हम नहीं मरे। और क्या चल रहा है? हम इत्तु से हो गए थे। Ant-Man and the Wasp. मैं एक प्रोजेक्ट पर हैंक का पार्टनर था, प्रोजेक्ट गोलायत। क्या साइज था आपका? मेरा साइज 21 फीट। तुम्हारा? 65 फीट। 65? साइज साइज खेलकर हो गया हो तो चले। 65। जंग हमें बहुत कुछ सिखा देती है। वैसे तो मैं एक बागी योद्धा को देखते ही पहचान लेता हूं, पर कभी यह नहीं सोचा था कि वो आसमान से भी आ सकता है।
कल आतंक, आज तबाही और फिर कोई नई आफत। मैं तो उब ही चुका था और फिर तुमसे मुलाकात हुई, लेकिन तुम यहां की नहीं लगती। ये समझाना मुश्किल है। कुछ धुंधली यादें, कुछ तस्वीरें, शायद इस जगह से मेरा कोई रिश्ता है, या फिर शायद नहीं। कल किसने देखा है, पर आज ये जानता हूं कि इस जंग को जीतने के लिए हमें तुम्हारी जरूरत है। तुम्हें मेरे बारे में कुछ नहीं पता। लगता है जैसे पिछले जन्म की बात है, जब मैं उस गुफा से जिंदा निकला, आयरन मैन बना। प्यार कर बैठा तुमसे। मैंने कहा था कि अब कोई हीरोगिरी नहीं करूंगा, लेकिन पता नहीं था कि इतना बुरा फंसूंगा। दुनिया बदल चुकी है और जो हो गया सो हो गया। अब आने वाले कल का सोचो, बीते कल की हार को अब आने वाले कल की जीत बनाना है। वो सब मेरे सामने शहीद हुए। सबको समझाता हूं, जो हुआ उसे भूल जाओ। कुछ तो भूलते हैं पर हम नहीं। अगर रत्ती भर भी उम्मीद है तो कसम हर दोस्त, हर शहीद की हम लड़ेंगे। लड़ेंगे आखिरी सांस तक, आखिरी सांस तक, आखिरी सांस तक। आखिरी सांस तक। लड़की में दम है।